क्या सच में हंसने से खून बढ़ता है या ये बस एक पुरानी कहावत है? देखो, होता ये है, जब आप दिल खोल कर हंसते हो तो आपके ब्लड वेसल्स फैलते हैं, जिससे पूरे शरीर में ब्लड फ्लो लगभग 20% तक बेटर हो सकता है। हंसते वक्त हम गहरी सांसें लेते हैं, जिससे खून में ऑक्सीजन की सप्लाई बढ़ती है और कभी कभी आपका चेहरा लाल भी दिखने लगता है। हालांकि खून डायरेक्टली नहीं बढ़ता, लेकिन सर्कुलेशन और ऑक्सीजन सप्लाई इंप्रूव होने लगती है। हंसना आपके स्ट्रेस को दिमाग से वैसे ही बाहर निकाल देता है जैसे उसने आपको अपने दिल से बाहर निकाला था। तो बेशक आप करियर पर फोकस करो, काम करो, लेकिन कुछ वक्त अपने दोस्तों के साथ जरूर गुजारो। खुल के हंसना कोई गुनाह या टाइम पास नहीं है, ये हमारा ह्यूमन नेचर है जो हमें अलाउ करता है कि हम छोटे छोटे स्टेप्स से कैसे अपने ब्रेन को हेल्दी रख सकते हैं।